नमस्कार, वेलकम टू मीनाक्षीज किचन। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। आज हम खांसी के लिए या फिर गले की खराश के लिए एक टॉफ़ी बनाएंगे जिससे गले की खराश और खांसी में बहुत राहत मिलेगी। इसको बनाने के लिए जो मैंने सामग्री ली है, मैंने लिया है यहाँ पर 150 ग्राम गुड़। आप चाहें तो गुड़ की जगह पर चीनी या फिर मिश्री भी ले सकते हैं। 10 से 20 दाने काली मिर्च के, आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच अजवाइन, एक टुकड़ा लिया है मैंने दालचीनी का, 5 से 6 लिए हैं मैंने लौंग, एक चुटकी ली है मैंने नमक और ली है मैंने ये मुलट्ठी मार्केट में इजीली मिल जाती है। ये गले की खराश में और खांसी में बहुत राहत देती है। इसका टेस्ट एकदम मीठा होता है। ये ली है मैंने अदरक मैंने काफ़ी मात्रा में ली है, करीबन 50 ग्राम अदरक है ये। 7 से 8 लिए हैं मैंने तुलसी के पत्ते। ये ली है मैंने कच्ची हल्दी। अगर आपके पास कच्ची हल्दी नहीं है तो आप ड्राई हल्दी भी डाल सकते हैं। फिर आप उसमें आधा चम्मच पिसी हुई हल्दी डाल सकते हैं। एक बड़ा चम्मच लिया है मैंने शहद। 4 चम्मच ली है मैंने चीनी हमारे को ड्राई इंग्रेडिएंट्स को पीसने में हेल्प करेगी। और लिया है मैंने ये चीनी का पाउडर। चीनी के पाउडर को बाद में हम टॉफ़ी के ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। तो इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो पहले मिक्सी के जार में हम चीनी और सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को डाल देंगे। तो गुड़ और नमक को छोड़ के सारी चीज़ें मिक्सी के जार में मैं डाल दूंगी। मुलट्ठी को हम तोड़ के डाल देंगे इसके अंदर। ये देखिए मैंने मुलट्ठी को तोड़ लिया है। अब मैं डालूंगी इसमें काली मिर्च, सौंफ डाल देंगे, अजवाइन डाल देंगे और इन सबको अच्छे से ग्राइंड करके इनका फाइन पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए पाउडर मैंने बना लिया है, इनका एकदम फाइन पाउडर हो गया है इसका। इसे मैं निकाल लूंगी एक प्लेट में। गुड़ को मैंने छोटे पीसेस में कट कर दिया है और ये अदरक और हल्दी को भी मैंने छोटे पीसेस में कट कर दिया है ताकि जब इसे हम ग्राइंड करें तो इजीली ग्राइंड हो जाए। ये देखिए मैंने थोड़ी सी कच्ची हल्दी कट करी और मेरे हाथ एकदम येलो हो गए हैं। कोशिश करें अगर आपको कच्ची हल्दी मिलती है तो आप वो ही यूज़ करें, वो हमें ज़्यादा फ़ायदा करेगी। तो सारे पाउडर को मैंने प्लेट में निकाल दिया है। अब मिक्सी के जार में मैं डाल दूंगी अदरक और कच्ची हल्दी और तुलसी के पत्ते और मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी। थोड़ा सा इसमें हम पानी डाल देंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। कोशिश करेंगे पानी कम से कम ही इसमें हम डालें। तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। देखिए ग्राइंड करके मैंने इसकी एक पेस्ट बना ली है। अब इसे हम छान लेंगे। छानने के लिए मैंने यहाँ पर ली है एक कटोरी और उसके ऊपर मैंने छन्नी रख ली है। इस सारी पेस्ट को हम छन्नी में डाल देंगे। तो ये सारी पेस्ट मैंने छन्नी में डाल दी है। थोड़ा सा पानी में डालूंगी मिक्सी के जार में ताकि जो रह गई है पेस्ट हमारी वो भी निकल जाए। हमें इसको बिल्कुल वेस्ट नहीं करना है। अब इसको हम अच्छे से दबा दबा कर सारा इसका हम जूस निकाल लेंगे। तो ये सारा जूस मैंने निकाल लिया है। देखिए एकदम ड्राई हो गया है ये। अब हम टॉफ़ी बनाना शुरू करते हैं। टॉफ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन रख दिया है गर्म करने के लिए। पहले मैं इसमें डाल दूंगी गुड़। गैस को मीडियम हीट पे रखेंगे। अब उसमें हम डाल देंगे ये जूस जो हमने बनाया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी चीनी का पाउडर जो हमने पीस के रखा है और साथ में हम नमक भी डाल देंगे। इन सबको हम मिक्स कर लेंगे, चलाते रहेंगे इसे। गैस को हमें मीडियम हीट पर ही रखना है और इसे लगातार चलाते हुए हम गुड़ को पकाएंगे। गुड़ को हमें इतना पकाना है जब उसे हम सेट करने के लिए प्लेट में डालें तो वो इजीली सेट हो जाए। तो इसे सावधानी से लगातार चलाते हुए इसे हम पकाएंगे। तो ये देखिए काफ़ी गुड़ थिक हो गया है मेरा। मैं चेक कर लूँगी इसे कि गुड़ हमारा पक गया है कि नहीं। तो गुड़ की एक ड्रॉप पानी में डालकर देखेंगे और इसकी हमें टॉफ़ी बनाकर देखेंगे। तो ये देखिए इसकी एक गोली सी बन रही है, इजीली बन रही है। इसे हम 1 मिनट और पकाएंगे।
ताकि थोड़ा और थिक हो जाए ये। गुड़ में लास्ट में हमें शहद ऐड करनी है, तो इसे हम 1 मिनट और पका लेंगे ताकि थोड़ा थिक हो जाए। और जब इसमें हम शहद ऐड करें तो ये इजीली सेट हो सके। चलाती रहूंगी मैं इसे लगातार। तो ये देखिए गुड़ हमारा काफ़ी थिक हो गया है। मैं गैस को बंद कर दूंगी। गैस को बंद करने के बाद मैं इसमें डाल दूंगी शहद। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम हल्का ठंडा होने देंगे। जब ये हल्का ठंडा हो जाए तभी हम इसकी टॉफ़ी बनाएंगे, क्योंकि एकदम गरम गरम है तो इजीली सेट नहीं होगा। और इसे हम चलाते रहेंगे क्योंकि पैन अभी गर्म है, तो मैं इसे लगातार चलाती रहूँगी। तो ये देखिए मिक्सचर हमारा हल्का ठंडा हो गया है। मैंने यहाँ पर एक थाली को ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब इस तरीके से स्पून में इस मिक्सचर को लेके इस तरीके से एक ड्रॉप बनाते जाएंगे। जिस भी साइज़ की आपको चाहिए आप उस तरीके से बना सकते हैं। तो ये देखिए सारी टॉफ़ीज़ को मैंने प्लेट में सेट करने के लिए रख दिया है। तो ये 2 प्लेट इस तरीके से हमारी भर गई हैं। इसे हम ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसको हम निकालेंगे। तो टॉफ़ीज़ को रखे हुए आधा घंटा हो गया है, इसे हम निकाल लेंगे। ये देखिए सेट हो गई है अच्छे से। ये सारी टॉफ़ीज़ को मैंने प्लेट से अलग कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर स्प्रिंकल करूँगी पिसी हुई चीनी। ऐसा करने से स्टोर करने पर ये आपस में स्टिक नहीं होंगी। तो इस तरीके से मैंने छन्नी में पिसी हुई चीनी को डाल दिया है और छन्नी की हेल्प से पिसी हुई चीनी को हम टॉफ़ीज़ के ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे। हर तरफ बराबर स्प्रिंकल कर देंगे इनको। स्प्रिंकल करने के बाद इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए टॉफ़ीज़ हमारी तैयार हो गई हैं। ये टॉफ़ीज़ हमारी गले की खराश में, खांसी में बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं। आप चाहें तो इनको गर्म पानी में डालकर भी घोल कर पी सकते हैं, चाहे तो आप चाय में डालकर भी इसको पी सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।